बस बस। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले दुरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबील उम्मी जी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। डियर फ्रेंड, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वाफियत से होंगे और मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको बेशुमार खुशियाँ अता फरमाए। आज हम एक गाड़ी चेक करने आए हैं। ये टोयोटा हाइलक्स है, सिंगल केबन, पुलिस वालों के पास जो डाला होता है, ये वो है। इसमें मसला ये है कि इन्होंने कहीं से डीजल वगैरह डलवाया, उसके बाद जो है ये मसला कर रहे हैं, और जो भी मसला कर रहा है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। स्पीड पूरी है सी, ठीक है, सलफ तुम्हारे सामने है, ठीक है, सुने वे पेकी ठीक है, स्पीड ही ठीक है, सलफ भी मतलब कि सलफ सही है, ठीक है, सलफ सही चाहिए। अभी मैंने इसको स्कैनर लगाया, ये आप देख सकते हो नो ड्यूटी से। और भाई जो है ना वो इसकी हकीकत बता रहे हैं, गाड़ी जो है ना फ़ौरन स्टार्ट हो जाती है, लॉन्ग क्रैकिंग का कोई इशू नहीं है। और दूसरा इसकी पिक भी ठीक है, और गाड़ी की रनिंग बिल्कुल ओके है, नो ड्यूटी से है। और लाइव डेटा में हम चलते हैं और चेक करते हैं। पहले मैं आपकी इसकी कंडीशन चेक करवाता हूँ। अभी मैं आपको इसकी स्टार्टिंग भी चेक करवाता हूँ। ये स्टार्ट हो चुके हैं। अब जैसे मैं इसको हल्का से एक्सेलरेट करूंगा और पीछे से आप जो है स्मोक देखिएगा, उन्हें को पीछे हट। ये अभी लड़का रेस दे रहा है और आपको चेक करवाते हैं। हाँ बस ये इसकी कंडीशन है, और ये देखो नीचे तक जो है ना इसका स्मोक है। ओए हो, इतना ज़्यादा जो है ना ये ब्लैक स्मोक मारी है। इसका कोई ना कोई इंजेक्टर वो डायरेक्ट काम कर रहा है, उसकी नब्ज़ल स्टक हो चुकी है। ये मैंने इसकी कंप्लीट रीडिंग निकाल ली है। और सबसे पहले जो है ना हमने कमर रेल का प्रेशर चेक करना है, और उसके बाद जो है ना हमने सारे इंजेक्टर जो है ना लर्निंग चेक करनी है। और उसके बाद ये इसका फर्स्ट नंबर का इंजेक्टर है, ये इसका सेकंड है, ये इसका थर्ड है, और ये इसका फोर्थ है। तो ये अभी आप देख सकते हो, जो फोर्थ नंबर का इंजेक्टर है वो 0.0 मिली माइक्रो जो है ना उसमें रीडिंग दे रहा है। और जो इसका फर्स्ट इंजेक्टर है वो माइनस में रीडिंग दे रहा है, और इसका जो सेकंड है ये भी माइनस में रीडिंग दे रहा है। ये अभी गाड़ी आइडल पोजीशन पर है 900 आरपीएम पर, और इंजेक्शन वॉल्यूम जो है ना ये 4.1 और 4.3 इसी तरह से दे रहा है। और इंजेक्शन वॉल्यूम जो एक सिलेंडर की है वो 0.052 है। तो अभी आप इसकी ये रीडिंग चेक कर लें आइडल के ऊपर, फिर मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि इसका इंजेक्टर एक एक आप किस तरह से चेक कर सकते हो कि कौन सा इंजेक्टर इसका ख़राब है, कौन सा सही वर्क कर रहा है और कौन सा डायरेक्ट वर्क कर रहा है। आपको आगे खोलने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास ये वाला स्कैनर है, इस स्कैनर से आप चेक कर सकते हो। ये भी आइडल पोजीशन पर इसकी रीडिंग है, इंजेक्टर 1, इंजेक्टर 2 और इंजेक्टर 3 की। ये 900 आरपीएम पर है। ये अभी हम एक्चुएशन टेस्ट के ऊपर सिलेक्ट करेंगे। ये इतना एक स्मोक मारी, आप मेरे पाँव के ऊपर देख सकते हो, ये इतना एक स्मोक मारा है मेरे कपड़ों के ऊपर, सारी अभी डस्ट है। एक्चुएशन टेस्ट में एक एक सिलेंडर को डिस्कनेक्ट करके फिर चेक करते हैं। इस तरह से आप चेक कर सकते हो। ये इधर से हम इसको सिलेक्ट करेंगे फर्स्ट इंजेक्टर। अच्छा, इसकी हम लाइन भी चेक कर सकते हैं कि इसकी किसी लाइन में तो मसला नहीं है। इधर से मैं इसको सिलेक्ट करूँगा, कंट्रोल द फर्स्ट सिलेंडर। अभी आप ये गियर शिफ्टर देख सकते हो, ये बिल्कुल स्टेबल है। जैसे मैं इधर से स्टार्ट करूँगा तो ये गियर शिफ्टर इस तरह से हिलने लग जाएगा। ये भी आप चेक कीजिएगा। मैं गियर शिफ्टर के ऊपर रखता हूँ और मैं इधर से स्टार्ट करता हूँ। ये देखें, गाड़ी हिलने लग गई है, लेकिन ज़्यादा नहीं हिल रही, हल्की हिल रही है। ये ठीक हो गया। आगे इंजन वाली साइड पे करो। इसी तरह से हम दूसरा इंजेक्टर चेक करेंगे। दूसरे इंजेक्टर में आपको कंडीशन चेक कराता हूँ। ये इधर से मैं स्टार्ट करूँगा, ये देख अब ये हिल रहा है। ये चेक करें, ये चेक करें। अच्छा, मैं इधर से स्टॉप कर रहा हूँ, ये मैंने स्टॉप कर दिया है। अब ये ओके हो गया। और उसके बाद हम इसका तीसरा इंजेक्टर करना है।
स्टॉप कैंसिल करेंगे और इधर से तीसरा हम करते हैं चेक। ये इधर से स्टार्ट करूँगा तो फिर इसकी आप कंडीशन चेक कराता हूँ। ये मैंने स्टार्ट किया, ये इसका शिफ्टर हिलने लग गया और आगे इंजन में इसका साउंड चेंज हो जाएगा। चेक करवाओ। अब इसी तरह से इसका चौथा इंजेक्टर चेक कर रहे हैं। अभी भी इंजन का साउंड चेंज हो गया और शिफ्टर उसी तरह से मिल रहा है। इधर से फिर स्टॉप करेंगे। अब इसकी लाइनें चेक कर दें। इसकी लाइनें जैसे ही चेक करेंगे ना, इसका इंजन आरपीएम जो है ना 2000 पर पहुंच जाएगा और फ़ौरन ही हम टेस्ट फ्यूल लीक जो है ना वो सिलेक्ट करेंगे। इंजन जो है ना फुल एक दफ़ा जो है ना आरपीएम पर जाएगा। इसका मतलब ये है इसके फ्यूल टैंक से जो पाइप आ रहा है ना आगे डीजल फिल्टर के ऊपर तक, वो लीक नहीं है। उसके अंदर से जो डीजल है ना वो फ्लो करके आगे डीजल फ्यूल फिल्टर में आ रहा है। अगर इस तरह से आप इसको ऑन करवाते हो और आपकी स्पीड आरपीएम 2000 तक नहीं जाता, इंजन की स्पीड नहीं बढ़ती, फिर आप समझ लें कि आपकी जो फ्यूल लाइन है ना वो कहीं पे लीक है, उसका इशू है। और इधर से दोबारा कैंसिल करेंगे हम। डीजल थ्रॉटल एंगल। अब हम इसकी हल्की हल्की जो है ना वो करेंगे। ये इसके इंजेक्टरों की रीडिंग है और इंजेक्शन वॉल्यूम है आइडल पोजीशन पर। फ्रेंड, ये जिस टोयोटा हाइलेंस गाड़ी की मैंने आपके साथ वीडियो शेयर की है, तो ऑनर कह रहे थे कि इसकी पिक भी ठीक है, इसकी रनिंग भी ठीक है और गाड़ी जो है ना हाफ सलफ पे स्टार्ट है। तो इसका जो प्रॉपर इसका जो फॉल्ट है ना वो मैं आपके साथ अभी शेयर करने लगा हूँ। जिस तरह से मैंने इसको डायग्नोज किया है और आपको मैंने सेटअप वाइज दिखाया है ए से लेकर जेड तक। तो इसकी पहले और चौथे नफ्जल का जो पहले और जो चौथे सिलेंडर का इसका इंजेक्टर है ना वो डायरेक्ट हो गया है। तो क्योंकि जैसे ही हम गाड़ी को सलफ लगाते हैं, एक नंबर का इंजेक्टर और तीसरे नंबर का इंजेक्टर, दूसरे नंबर का इंजेक्टर और चौथे नंबर का इंजेक्टर वो बारी बारी स्प्रे करते हैं। तो इस गाड़ी में ये कंडीशन हो चुकी है, जब हम गाड़ी को सलफ लगाते हैं तो पहला और चौथा इंजेक्टर जो है ना वो डायरेक्ट स्प्रे करते रहता है। इसी दौरान दूसरा और तीसरा भी स्प्रे करता है, जिसकी वजह से प्रॉपर जो डीजल है ना वो कंबस्ट नहीं होते हैं इंजन में, और प्रॉपर डीजल कंबस्ट ना होने की वजह से पीछे से गाड़ी जो है ना फुल स्मोक दे रही है और इंजन जो है ना वो फुल नॉकिंग कर रहा है। अगर यही मसला 2-3 दिन में रहा तो गाड़ी की जो है ना सलफ भी बहुत लंबा लेने लग जाएगी और गाड़ी की पिक जो है ना वो भी डाउन हो जाएगी। या इस तरह से हो सकता है कि 4-5 दिन के बाद गाड़ी लंबा सलफ ले और स्टार्ट भी ना हो। अगर आपको आपके भाई की वीडियो अच्छी लगे, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बेल आइकन का बटन प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी हर आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको बआसानी मिल सके। अभी मुझे इजाज़त दीजिएगा, इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।